जितनी गाली देनी है ठाकुर। इस पूरे ब्रह्मांड में अगर कहीं एक मूवी बनती है तो 3 चीजों से बनती है। SRB बोले तो द स्टोरी, एग्जीक्यूशन, स्तन, डायरेक्शन। ये तीनों मिलके बनाते हैं एक बूस्टर डोज, जिसे चखने के बाद, मेरा मतलब देखने के बाद, तुम्हें ऐसा नशा चढ़ता है कि अगर उस मूवी का मेन कैरेक्टर या फिर जिससे तुम रिलेट करते हो, अगर उसके साथ कुछ अच्छा होता है तो तुम्हें भी वो महसूस होता है। एंड इफ दैट कैरेक्टर इज फीलिंग सैड, अगर उसके साथ कुछ बुरा होता है, मान लो उसका बाप मर गया है, तो तुम एक चुटकी में अपने बाप को मार देते हो अपने दिमाग में। और तुम ये जानबूझ के नहीं करते हो, ये तुमसे वो डोपामिन बूस्टर करवाती है जिसका नाम है एंटरटेनमेंट। एंड आई गेस दैट्स व्हाट सिनेमा ट्रूली मेंट फॉर। मैं भी हर मूवी एंटरटेन होने के लिए ही देखता हूँ। पर क्या तुमने कभी सोचा है मूवी के जो कैरेक्टर्स होते हैं वो कभी कभी हमें इतने दिलचस्प क्यों लगते हैं? वो ऐसे बनते कैसे हैं? कैरेक्टर डिजाइनिंग। आज मैं आपके साथ मेरा ऑनेस्ट ओपिनियन शेयर करूंगा कि सुकुमार अपने मूवीज में कैरेक्टर डिजाइनिंग कैसे करते हैं और इसका फिल्म की कहानी पर क्या असर होता है। एंड उन्होंने अल्लू अर्जुन को लेकर पुष्पा के कैरेक्टर में जान डाल दिया था, तो पुष्पा 2 को एक नॉनसेंस आउट ऑफ प्लेस क्लैपट्रैप मूवी कैसे बना दी। एक मेकर अपने कैरेक्टर को सिर्फ कपड़े और मेकअप तक सीमित नहीं रखता है, बल्कि एक्टर्स में उस कैरेक्टर की पर्सनालिटी डेवलप करता है, जिसमें उनके छोटे छोटे हाव भाव शामिल होते हैं। उन्हें एक बैक स्टोरी प्रोवाइड करता है। उस कैरेक्टर का उस एक्टर के साथ फिजिक भी मैच होना चाहिए और डेफिनेटली थोड़ा रिलैक्स करने के लिए एक नहीं दो तकिए भी देता है। गब्बर सिंह को याद करो, याद है? वो सिर्फ खतरनाक डायलॉग्स और अजीब हंसी का मेल नहीं था, उसके कपड़े, उसके गंदे लुक, हर वक्त खैनी को मसलना और वो माचिस की तिल्ली से खेलना, ये सब उस किरदार को एक गहराई देती है। ये सब कैरेक्टर डिजाइनिंग का हिस्सा है। मान लो एक एक्टर उतना वेल परफॉर्म नहीं कर पाता है, तो अगर एक डायरेक्टर चाहे तो उसे एक छोटी छोटी हैबिट्स दे सकता है जिससे एक कैरेक्टर बन सके। राजकुमार ईरानी की मूवीज के बहुत सारे कैरेक्टर्स इस सिचुएशन में फिट हो जाएंगे। चतुर रामलिंगम, मुन्ना भाई MBBS का सर्किट, ये छोटी छोटी चीजें बताती है वो कैरेक्टर बहुत ही मजाकिया और सेल्फ कॉन्फिडेंस से भरा हुआ है। सलमान खान का चुलबुल पांडे का चश्मे को सट के पीछे टांगने का स्टाइल, इन छोटी छोटी चीजों में फिल्म मेकर की सोच और मेहनत छुपी होती है। अगर तुम प्लूटो पे नहीं रहते हो तो तुम्हें पता होगा कि पुष्पा 2 ने बॉक्स ऑफिस में 1700 करोड़ का मार्क अचीव कर लिया है। पर मुझे लगता है इस अमाउंट का जे का एक बाल भी ये मूवी डिजर्व नहीं करती है। करती है क्या? नहीं। अगर इसको हटा के पुष्पा 1 को थिएटर में 2 बार चला देते तो उसकी मिठास काजू कतली से नीचे गिर के सोन पापड़ी तक आ जाती। पर ये तो कड़वा करेला निकला जो अंदर से आधा सड़ चुका है और बाकी सड़ने ही वाला है, बस अभी सड़ जाएगा। जिसने भी उस सड़े हुए करेले को खाया, 15 दिन तक वो प्राणी जहाँ भी गया गंदा पाद मारता गया, और जिसने भी उस कछुए के पाद को सूंघा उसकी नाक पिघल गई और वो अंधा हो गया। पुष्पा पार्ट 2 को बनाकर मेकर्स ने पार्ट 1 के साथ जो आधा बलात्कार किया, उसके लिए उन्हें नोबेल प्राइज मिलना चाहिए। अगर इसकी स्टोरी आगे कंटिन्यू होती है, उम्मीद है आगे भी करते रहेंगे। पुष्पा पार्ट 1 के लिए उन्होंने एक अच्छा वाला टेम्पलेट लिया, एक अच्छी स्टोरी लिखी, एंड देन दे पुट द स्टोरी ऑन दैट टेम्पलेट और उसे अच्छे से एग्जीक्यूट करके शूट भी किया। फिर जब पुष्पा को बड़े पर्दे पे उतारा तो प्यार के साथ साथ उसे बहुत सारे पैसे भी मिले पब्लिक से। फिर इसके मेकर्स सेकंड पार्ट के लिए अपना सुपरस्टिशन फॉर्मूला लगाते हैं। अगर इस बार हम दाढ़ी को दोनों साइड से रब करेंगे तो हमारा लगाया हुआ पैसा 21 दिनों में डबल, उसके और 21 दिन बाद पैसा 4 गुना, 8 गुना, उसके 16 गुना, 32 गुना। आप अपना दिमाग मत लगाओ क्या चल रहा है, क्यों चल रहा है, क्योंकि अगर तुम अपना दिमाग लगाओगे तो 1 मिनट में समझ जाओगे कि मूवी की स्टोरी क्या है। और तभी इसकी स्टोरी गोबर से गंदे पाद में बदल जाती है और हमारे एनवायरमेंट को प्रदूषित कर देती है। 4 साल का बच्चा भी आराम से समझ सके, इतने कॉम्प्लिकेटेडली सिंपल तरीके से इस स्टोरी को दिखाया जाता है। लिटरली देयर इज नो फकिंग कनेक्शन इन दिस 2 मूवीज, और जो कनेक्शंस थे भी उसे थोड़े में दिखा के निपटा दिया। बाकी जो कुछ चल रहा है बस चल रहा है, तू भी कुछ बोल रे पुष्पा। पुष्पा पार्ट 1 में भंवर सिंह का कैरेक्टर मूवी के लास्ट में आता है और ऐसे अपनी छाप छोड़ के जाता है कि इसका इंतजार रहता है कि सेकंड पार्ट में ये कैरेक्टर क्या होगा, कैसा होगा, कैसे ये पुष्पा के रास्ते में एक बड़ी रुकावट बनेगा और पागलपने की कौन कौन सी हदें पार करेगा, कॉज ही इज ए बैड कॉप। पर ऐसा कुछ नहीं होता इस मूवी में। यहाँ पुष्पा के ऊपर कोई नहीं है, उसके लिए मूवी में कुछ चैलेंजेस ही नहीं है, सब कुछ वो आराम से कर ले रहा है। उल्टा जहाँ जहाँ तुम्हें लगेगा कि अभी कुछ बड़ा होने वाला है, तभी केले का किसमिस हो जाता है। मूवी के स्टार्टिंग में हम देखते हैं पुष्पा जापान में है और उसे पकड़ के लटका दिया है रॉकी भाई की तरह, पर वो रस्सी काट के नीचे गिर जाता है और उनके साथ जापानीज में बात करने लग जाता है। और फिर कोई पूछता है कि तूने जापानीज कैसे सीखी, तो वो अपने कमर से एक 30 दिनों में जापानीज सीखने वाली किताब निकालता है और उसे देता है। और फिर वो कहता है 40 दिनों तक कंटेनर में समंदर के बीच में इतने अंधेरे में जहाँ तुम हिला भी नहीं सकते, वो वहाँ खाता था, पीता था, सोता था, हकता था, मूतता था और पढ़ता भी
भी था। इस सीन का आगे कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है और ना ही इस मूवी में कभी वो जापान जाता है। तो इस सीन को मूवी में डाला क्यों? सिर्फ ये दिखाने के लिए कि पुष्पा जापान में जाकर भी गुंडों को उड़ उड़ के मार सकता है। 30 दिनों में जापानीज सीख ली, मतलब ये पढ़ाई में इतना अच्छा है तो स्मगलिंग क्यों कर रहा है बे? जाके कोई अच्छी नौकरी कर। सॉरी, इसे तो स्कूल से निकाल दिया था क्योंकि इसके बाप का नाम नहीं था इसके पास। तो मेकर्स ने कहा गांड बनाने जाए चोर पुलिस, अब तो हम पुष्पा को उसका सरनेम दिला के ही रहेंगे। मतलब आपको भनक भी नहीं लगेगी कि कब ये चोर पुलिस का खेल, जिसमें इंटरनेशनली भी लोग इन्वॉल्व थे, वो अचानक ऐसे फैमिली एंटरटेनिंग टीवी सीरियल कैसे बन जाती है। फहद फाजिल को टोटली वेस्ट किया है और मूवी का जो मेन विलन है वो अचानक से कहीं से प्रकट हो जाता है पुष्पा के भतीजी को छेड़ने के लिए। मूवी कैसी भी हो, अगर अंत भला तो सब भला। पर इस मूवी के अंत में आपको लॉजिक की ऐसी मौत देखने को मिलती है जिसे देखकर आपकी अंतड़ियां आपके मुंह से बाहर आ जाएंगी। पूरे मूवी में पुष्पा का सिर्फ और सिर्फ स्वाग दिखाया गया है। वो चलता कैसे है, बैठता कैसे है, बोलता कैसे है और उड़ उड़ के मारता कैसे है। मुझे तो लगता है पार्ट 3 में पुष्पा देश का पीएम बन जाएगा और अगर वो मर गया तो नोट से गांधी जी की फोटो हटा के गवर्नमेंट पुष्पा की फोटो प्रिंट करेगी। और अगर थर्ड पार्ट में वो मर गया तो प्लीज ये मत दिखाना कि वो देश के लिए मरा है। अगर तुम सोच रहे हो कि मैंने ये वीडियो सिर्फ पुष्पा 2 की बुराई करने के लिए बनाई है, देन यू आर रॉन्ग माय फ्रेंड। ये मैंने सुकुमार जैसे फिल्म मेकर का पुष्पा 2 के ऊपर किए गए अत्याचार को दिखाने के लिए बनाई है। दोनों अलग अलग होते हैं क्या? नहीं। तेलुगु इंडस्ट्री में जो मासी मूवीज बनते हैं उन्हें पब्लिक थोड़ा बहुत ज्यादा ही पसंद करती है, थोड़ा बहुत ज्यादा ही एंजॉय करती है। इसीलिए इनकी 90% मूवी में स्टोरी सेम होती है और एक्टर्स हर मूवी में सेम टाइप के रोल्स करना ज्यादा प्रीफर करते हैं। इजी पड़ता है उन्हें। और कुछ ऐसे डायरेक्टर्स भी हैं जिन्हें मासी मूवीज तो बनानी है पर अपने स्टाइल में, जैसे राजामौली की विक्रमाकुडु जिसका हिंदी में रीमेक बना राउडी राठौर के नाम से, और मगधीरा जिसका रीमेक बनाने की कोई सोच भी नहीं सकता, एंड त्रिविक्रम की गुंटूर कलेजा और जलसा, एंड सुकुमार की आर्या 2, नन्नाकू प्रेमतो, रंगस्थलम एंड वन नेनो कार्डिनी। आई एम सॉरी अगर मैंने ये गलत प्रोनाउंस किया है। हिंदी में इसका टाइटल एक का दम है और मूवी वैसी ही है। महेश बाबू की सारी मूवीज एक तरफ, कलेजा और पोखरी एक तरफ, और ये मूवी उन सब पे भारी है। इस मूवी में महेश बाबू ने एक रॉक स्टार का कैरेक्टर निभाया है जिसका नाम है गौतम और उसका एक अनसॉल्व्ड पास्ट का ट्रॉमा है एंड ही सफर्स फ्रॉम हेलुसिनेशन एंड स्ट्रगल्स टू डिफरेंशिएट बिटवीन रियलिटी एंड हिज डिल्यूजन। उसका मकसद होता है अपने पेरेंट्स के मिस्टीरियस डेथ को अनकवर करना। द मूवी एक्सप्लोर्स द साइकोलॉजिकल बैटल्स, थ्रिलिंग चेस एंड ए ग्रिपिंग जर्नी टू एक्सपोज द ट्रूथ। मूवी बिल्कुल ही स्टैंड आउट करती है अपने इंटेंस परफॉर्मेंस और कॉम्प्लेक्स नैरेटिव की वजह से। दिस मूवी ऑफ सुकुमार पुश्ड द बाउंड्रीज ऑफ तेलुगु सिनेमा विथ इट्स यूनिक स्टोरी टेलिंग इन 2014। आज से 10 साल पहले सुकुमार ने ये किया था। अगर तुमने आर्या मूवी देखी है तो तुम्हें पता होगा दैट मूवी इज कंप्लीटली बेस्ड ऑन कैरेक्टर्स। ऑलवेज द मेन साइड विलन अजय, जो एंड आते आते समझ जाता है कि उसका छोटा है गर्ल हु इज ट्राइंग टू एक्सप्लोर द लव मेकिंग प्रोसेस बट शी कांट डिसाइड व्हिच वन टू चूज, एंड द मेन खिलाड़ी आर्या जिसको आखिर में गीता चूज करती है बिकॉज उसका छोटा है पर मोटा है। सुकुमार एक ग्राउंडेड टॉक्सिक लव ट्रायंगल मूवी में भी थ्रिलिंग एक्सपीरियंस दे सकते हैं। आर्या 2 को ही ले लो, इसमें अगर अल्लू अर्जुन किसी का मर्डर भी कर देता तो भी पब्लिक को हैरानी नहीं होती क्योंकि स्टार्टिंग से ही उसे एक साइको टाइप का दिखाया गया है, पर वो ऐसा कुछ नहीं करता है। और उसके साथ उसका दोस्त अजय है जिसे शरीफ दिखाया जाता है एंड वही हरामखोर सारे कांड करता है और आर्या को फंसा देता है। 4-5 गानों के साथ अगर तुम ये मूवी देख रहे हो तो भी ये तुम्हें पुष्पा 2 से 20 गुना अच्छी लगेगी। मुझे मूवीज में गाने पसंद नहीं है बट अगर तुम पुष्पा 2 को कंपेयर करो पुष्पा 1 के गानों से तो गानों के साथ भी इस मूवी में आधा बलात्कार हुआ है। श्रीवली गाने के हिंदी वर्जन के व्यूज इसके सारे गानों के टोटल कलेक्शन से भी ज्यादा है। पुष्पा 2 एक वेल बजटेड, वेल एग्जीक्यूटेड बट बहुत ही बुरी मूवी है। पुष्पा 1 के पूरे एफर्ट को इस मूवी ने बर्बाद कर दिया। मुझे तो नहीं लगता। साउथ सिनेमा इज लाइक 1000 करोड़ कमाना एक आर्ट है और इसमें हम माहिर हैं। When the filmmakers are making something big, they know how to attract the public just by crafting a single moment। एक ट्रेलर या टीजर, मूवी का टाइटल पोस्टर, मोशन पोस्टर जो तुम्हें क्यूरियस करता है, तुम्हारे अंदर उस मूवी को देखने की भूख को बढ़ाता है, जिसमें से कुछ एवरेज होती हैं, कुछ बेकार होती हैं और कुछ बहुत ही अच्छे होते हैं क्योंकि उनके मेकर्स प्री प्लान्ड होते हैं कि हम 1 मूवी बनाएंगे, 2 मूवी बनाएंगे या 3। ये नहीं कि अगर पार्ट 1 अच्छी चल गई तो उसके सक्सेस को भुनाने के लिए हम उसका सीक्वल बनाएंगे। और ऐसा भी नहीं है कि नॉन प्री प्लान्ड सीक्वल्स अच्छे नहीं बनते हैं, पर 90% ऐसे सीक्वल्स बर्बाद होते हैं। नोलन ने जब बैटमैन ट्रिलोजी बनाई थी तो उसे भी WB वालों ने फोर्स किया था कि आप इसे आगे भी कंटिन्यू कीजिए, पर उसने मना कर दिया क्योंकि वो नहीं चाहता था कि वो एक बुरी मूवी बनाए, क्योंकि जितना एफर्ट लगाना था उसने लगा दिया, उसे जो कुछ दिखाना था उसने दिखा दिया, उसे जैसी बैटमैन मूवी बनानी थी उसने बना दिया। अब इससे ज्यादा वो क्या ही दिखाएगा जो उसने नहीं दिखाया। राजामौली ने भी बाहुबली को 2 पार्ट में ही निपटा दिया। वो चाहते तो इतने बड़े स्टोरी में से और भी बहुत सारे पार्ट्स बना सकते थे, पर क्यों नहीं बनाई? क्योंकि उन्हें भी पता है ज्यादा चबाने से च्युइंगम मुंह में रह जाता है पर उसकी मिठास नहीं। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो तुम्हें पता है क्या करना है और कमेंट में बताओ तुम्हारा सबसे पसंदीदा फिल्म कैरेक्टर कौन सा है और क्यों है।